चाहिए मुझे लेवल 3 का हेलमेट, 15-16 कार 98 और 3-4 AWM और 20-25 विनर चिकन डिनर चाहिए मुझे अभी। AWM मांगे तेरे बाप ने भी देखा AWM का सब। साले तेरे बाप भी कभी टॉप 10 में गया? साले तुम्हारा पूरा खानदान दाल रोटी खा खा के मर गया।